यूट्यूब वीडियोस के लिए साउंड इफेक्ट्स का क्या रोल है, ये सिर्फ बिग यूट्यूबर्स को ही पता है, तभी तो वो अपने वीडियोस पर मिलियंस में व्यू लाते हैं। अगर आपको भी नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। बड़े बड़े यूट्यूबर्स इन साउंड इफेक्ट्स का यूज़ करके अपने वीडियोस को इंगेजिंग बनाते हैं, जिससे इनकी ऑडियंस बोरिंग नहीं होती और इनके वीडियोस को एंड तक देखती है, जिससे उनका ऑडियंस रिटेंशन हाई होता है और वो अपने वीडियोस में मिलियंस में व्यू लाते हैं। तो ये तो जान लिया आपने साउंड इफेक्ट्स का पावर। अब इनको डाउनलोड कहाँ से करना है आइए जानते हैं। वैसे बहुत ही सिंपल है। तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट में जाना है, वहाँ पर आपको ड्राइव का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके सिंपली डाउनलोड कर लेना है।